ये Mi2 का चार्जिंग पत्ता है, इसका हम चार्जिंग जैक चेंज करेंगे। अब हमें इसे सोल्डर निकालने के लिए बिना डिसोल्डर वायर के अब हम इसे क्लीन करते हैं इस तरह। इसको ऐसे करना है और ऐसे करके ऐसे कर देना है। ये एक ट्रिक है, ऐसे करना और ऐसे कर देना है। इधर से भी ऐसे करना है विदाउट डिसोल्डर वायर के, ऐसे करना है और इसको नीचे पुश कर देना है। क्लीन देख रहे होगे आप कितना क्लीन हो गया बिना डिसोल्डर वायर के।